वेलकम टू बैक। मेरा नाम है शहज़ैब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें अगर मेरी वीडियो पसंद आए। तो आज हम जिस चीज़ का रिव्यू करने जा रहे हैं वो है 80-70 मशीन, जिसकी रिपेयरिंग हो रही है। आप देख रहे हैं इसमें सिर्फ किट डालने बाकी है, बाकी मशीन टोटल की रिपेयरिंग भी खड़ी है। आप देख लें मशीन की दो पुलियाँ वगैरह भी देख लें, ये भी मशीन देख लें। इसमें सिर्फ किट डालने बाकी टोटल मशीन की इसके साथ एक और 20 से 70 मशीन खड़ी हुई है। फ्रंट इसके इंटीरियर अंदर से देख लें, किट वगैरह जहाँ पर डलनी है। टायर इसमें एक उतरा हुआ है, ये दूसरी साइड देख लें, साइड इसमें कोई टचिंग वगैरह है।